चैलेंज करवा रहे हैं, बताइए आप लोग के लिए। यहाँ से देखिए नाक से गंदगी भी निकलने लगी। हेलो गाइज, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे, अच्छे होंगे। और फ्रेंड, आप लोग को एक रिक्वेस्टिंग वीडियो लेके आए हैं, स्नेजिंग चैलेंज। जो ये क्या कहते हैं, नाक में डालते हैं। तो एक भाई ने बहुत तेज़ी से मतलब कमेंट कर रहे हैं बार बार हर वीडियो पे कि आप ये चैलेंज लेके आइए, दिखाइए हम लोग को। तो उनके कहने पे आए हैं। एडमिन कुछ करके है उनका नाम, और उनका भाई का नाम भी आप लोग को बता दिए हैं। अगर आप लोग को मतलब वो ना हो कि तो आप हमारे नोज पुलिंग चैलेंज पे कमेंट है, आप जाके देख सकते हैं वहाँ पे। और फ्रेंड्स, अगर हमारा चैनल आप लोग हम देख रहे हैं, वॉच तो हमारा वीडियो आप लोग कर रहे हैं, व्यूज आ रहे हैं, लेकिन हमारे सब्सक्राइबर जो हैं वो सब्सक्राइब नहीं बढ़ रहे हैं। क्यों ऐसा कर रहे हैं? आप लोग जब वीडियो को वॉच कर रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए चैनल को, तो ऐसा आप लोग को वीडियो देखने में आसानी हो जाएगी ज़्यादा। तो फ्रेंड्स, चलते हैं। वीडियो हमारा ज़्यादा बड़ा नहीं रहता, आप लोग जानते ही हैं, तो फुल वॉच किया करें वीडियो का। तो चलिए फ्रेंड, आज हमारी जेठानी कर रही हैं, हमसे नहीं हो पाएगा ये चैलेंज। नाक में लकड़ी जो है हमसे नहीं डाली जाएगी, तो हम आज अकेले ही चैलेंज करेंगे। और उम्मीद करते हैं हमारा ये चैलेंज आज का आप लोग को पसंद आएगा काफ़ी, और जहाँ तक हो पाएगा हम ज़रूर दिखाएंगे। और हम आप लोग से पहले ही बता दिए हैं कि आप लोग मुझसे ऐसा चैलेंज मत करवाइए कि जो हम ना कर पाएँ, क्योंकि हम आप लोग से शेयर कर चुके हैं कि हम भी गांव घर में रहते हैं, गांव घर की बेटियां हैं, बहू हैं, तो लोग को ज़्यादा पसंद नहीं आता है। ताकि ऐसा वीडियो आप लोग ना कहें बनाने के लिए प्लीज़। और आप लोग से बोले हैं कि अगर कोई ईटिंग चैलेंज आप लोग कहेंगे, खाने पे रेसिपी पे, तो हम ज़रूर बनाएंगे और दिखाएंगे भी, और ईटिंग चैलेंज भी करेंगे किसी को भी साथ में लेके। तो चलिए फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं अपना ये स्नेजिंग चैलेंज। तो चलिए, देख सकते हैं ये आप लोग, ये मत करना कि पतली है या फिर मोटी है, देख सकते हैं एकदम। तो चलिए, कभी ये पहली बार हम कर रहे हैं, अब देखते क्या होता है। तो चलिए फ्रेंड, मुझसे नहीं हो पा रहा है। नाक में कोई अगर तिल्ली डालेगा तो क्या होगा उसका हाल आप लोग समझ सकते हैं। बहुत कोशिश कर रहे हैं, बार बार आँख से आंसू भी निकल आया है, आप लोग को दिख रहा होगा, देख सकते हैं आप सभी। अरे मत कहना आप लोग कि ऐसा नहीं होता है, कैसा नहीं। आप लोग के सिर्फ कहने पर मैंने किया है, लेकिन ये चैलेंज मैं नहीं कर सकती थी, लेकिन आप लोग की बहुत रिक्वेस्ट आ रहे थे, तो मैंने कहा कि चलिए आप लोग की रिक्वेस्ट पूरा हो जाती है, वीडियो भी बन जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग लाइक जरूर करिएगा। लाइक नहीं करते हैं आप लोग, लाइक करने में क्या जाता है, आप लोग कोई पैसे और चार्ज नहीं लगते हैं। और चैनल पर अगर आते हैं तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और फ्रेंड्स, बहुत सपोर्ट और प्यार दीजिए, मुझे सपोर्ट और प्यार की बहुत ज़रूरत है, इसीलिए मैं चैनल पे आई हूँ। और यूट्यूब पे वीडियो बनाना कोई सरल काम नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, बातें ज़्यादा हो रही हैं, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो चलिए वीडियो का करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। कैसे कैसे आप लोग चैलेंज करवा रहे हैं, बताइए। आप लोग के लिए यहाँ से देखिए नाक से गंदगी भी निकलने लगी।